हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सुनीता और आपका स्वागत है मेरे किचन में। आज मैं बनाने जा रही हूं आलू शिमला मिर्च की सब्ज़ी। मेरी इस रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। हमेशा की तरह मेरी रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ आप मेरे वीडियो के नीचे लाइक और कमेंट पर क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए हम आलू शिमला मिर्च की सब्ज़ी की रेसिपी को शुरू करते हैं। आलू शिमला मिर्च की सब्ज़ी बनाने के लिए हमने लिया है शिमला मिर्च 2 मीडियम साइज के बारीक कटे हुए, आलू 3 छोटे पीस बारीक कटे हुए, टमाटर 2 छोटे बारीक कटे हुए, हरी मिर्च 2 बारीक कटी हुई, हरी धनिया पत्ती 2 बड़े चम्मच बारीक कटी हुई, जीरा 1 छोटी चम्मच, राई आधी छोटी चम्मच, लाल मिर्च पाउडर 1 छोटी चम्मच, धनिया पाउडर 2 छोटी चम्मच, हल्दी पाउडर 1 चौथाई चम्मच, अदरक लहसुन का पेस्ट 1 बड़ा चम्मच, हींग 1 चुटकी, नमक स्वाद अनुसार, तेल 2 बड़े चम्मच। सब्जी बनाने के लिए हमने कढ़ाई ली है, इसमें तेल डाल दिया है। हमारा तेल गरम हो चुका है। अब इसमें हम जीरा डालेंगे, राई डालेंगे, बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे, हरी मिर्च डालेंगे, आलू डाल देंगे, इन सबको भून लेंगे। अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे आप, आलू हो गए हैं हमारे। अब इसमें हम हींग डालेंगे, हल्दी पाउडर डालेंगे, टमाटर डालेंगे, अच्छी तरीके से चलाएंगे। लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, धनिया पाउडर डालेंगे, टमाटर को अच्छी तरीके से पका लेंगे आलूओं के साथ। अब हम नमक डालेंगे स्वाद अनुसार, शिमला मिर्च डालेंगे, अच्छी तरीके से इसको मिलाएंगे। पाँच मिनट इसको और पकाएंगे। अब हमारी सब्जी तैयार हो चुकी है। शिमला मिर्च को ज़्यादा नहीं पकाते हैं। इसको रोटी के साथ, पराठे के साथ, पूड़ी के साथ और चावल के साथ खा सकते हैं।